हेलो दोस्तों, मैं चंदू सबका बंधु। हेलो दोस्तों, मैं पंकज। दोस्तों आज ने नए चैलेंज में जो कि बेड़ई जलेबी ईटिंग चैलेंज। दोस्तों हमारे पास टोटल 20 बेड़ई हैं, 10 मेरे पास, 10 पंकज भाई के पास। आप देख सकते हैं इस प्लेट में 7 बेड़ई और इस प्लेट में 7 बेड़ई, इसमें 6 बेड़ई हैं जो कि 3 मेरी और 3 पंकज भाई की। और हमारे पास चच्चा दोनों सब्जी के हैं और हमारे पास दोनों में 300 ग्राम जलेबी, 300 ग्राम मेरे पास, 300 ग्राम पंकज भाई के पास। इसे हम बोल सकते हैं बहुत ही हैवी नाश्ता ईटिंग चैलेंज सोए वाला। और मैं दोस्तों मैं आपको बताऊं, 7 बेड़ई चंदू भाई की प्लेट में रखी है, 7 बेड़ई मेरी प्लेट में रखी है और ये तीन बेड़ी मतलब 6 बेड़ई बीच वाली में रखी है, जिसमें से चंदू भाई चुपचाप से 3 बेड़ई उठा लेंगे और 3 बेड़ई मैं चुपचाप से उठा लूँगा। और आज का चैलेंज बहुत ही स्वादिष्ट होने वाला है, क्योंकि ये हम आगरा के एक फेमस हलवाई से लेके आए हैं। नाम नहीं बताऊंगा, नहीं तो आप चले जाओगे खाने के लिए। और ये सब्जी भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनाता है और जलेबी भी है, बहुत ही अच्छी होती हैं। आपने खाई होंगी, सुबह तो नॉर्मली लोग खाते ही हैं, ज़्यादातर सब्जी के साथ। बहुत से जलेबी खाते हैं, बहुत से दही के साथ खाते हैं। आज हम सब्जी के साथ भी जलेबी खाएंगे और दही तो इसमें डलवाई लिया है हमने। और दोस्तों हम बेड़ई जो लेकर आए जिस दुकान से, उस दुकान पर इतनी भीड़ लग रही थी और जो ये बेड़ई सीख रही थी, देसी घी की इतनी खुशबू आ रही थी कि कुछ पूछो मत। जो हमने बेड़ई पैक कराई है तो कम से कम हमको आध घंटा लग गया था वेट करने में। बेड़ई तब पैक हो गई है तो हम लेकर आए हैं। चंदू भाई तो दुकान है वो। चंदू भाई तो दोस्तों टोकन लेके ऐसे ऐसे फिर रहे थे। कोई चंदू भाई को धक्का मार के पीछे कर देता, कोई इधर कर देता। और देख सकते हो आप, साइज भी काफ़ी बड़ा है और साइज के हिसाब से रेट भी काफ़ी है इसकी। जब एक बेड़ई 12 रुपए की है, क्योंकि ये देसी घी की है। वैसे आप देख सकते हो हमारी सब्जी में देखो मखाने डले हुए हैं, सब्जी भी बहुत टेस्टी बनी है इसकी। और वैसे तो नॉर्मली 5 की या 6 की या 7 की आती है। जब 12 रुपए की हमने इतनी ली है, इसलिए 12 रुपए की लगाई है। वैसे तो वो 15 रुपए की देता है। और दोस्तों जितनी बेड़ई स्पेशल है इतनी ही हमारी जलेबी स्पेशल है। इसमें एक स्पेशल चीज़ की चाशनी डली हुई है, वो है स्पेशल चीनी। चंदू भाई वैसे किस चीज़ की चाशनी होती है? चीनी की होती है अक्सर। मुझे लग रहा है तुम्हारा दिमाग पगला गया है। नहीं पंकज भाई, जो चीनी की जो स्पेशल चाशनी बनाई गई है उसके अकॉर्डिंग ये। अच्छा, चीनी में एक प्रकार आते हैं कि जे वाली चीनी, जे वो वाली चीनी। चीनी में इलायची डाली गई है, खुशबू आ रही है अभी भी। अच्छा दोस्तों, मुझे लग रहा है चंदू भाई का दिमाग काम करना बंद हो गया है। और दोस्तों खाने वाले को भी बेड़ई और जलेबी की तरह एक स्पेशल सजा मिलेगी। और हम देर न करते चैलेंज शुरू करते हैं। 3, 2, 1।
तो दोस्तों आज का चैलेंज पंकज भाई जीत चुके हैं, मैं हार गया हूँ। और बस आज का चैलेंज मैं जीतने ही वाला था, बस ज़्यादा नहीं, कुछ ही समय का टाइम लगा है जो मैं हार गया हूँ उसमें। और जो हारने की वजह है वो मैं बता रहा हूँ आपको। जो मैंने पहली स्टार्टिंग में जो थोड़ा सा सब्जी का एक घूंट लिया था उसमें धनिया आ गया था। धनिया मुझे पसंद नहीं है, वो मेरे गले में थोड़ा इर्ज गया था बहुत, और उसकी वजह से मतलब चिपक गया था। तो उसकी वजह से मुझे थोड़ा सा आलस सा महसूस हो रहा था। तो जो जैसे मैं वो बेड़े के साथ में वो थी जलेबी, तो लगन नहीं पा रहा था क्योंकि उसमें लिबड़ गया था वो गले में। तो उसकी वजह से तो जो टाइम हाथ निकल लगा है उसी की वजह से लगा है। अरे चंदू भाई, अगर वो चीज़ नहीं होती तो जीत जाते। नहीं, वो तो मैं जीत ही रहा था। वो क्या है कि जो मेरा गौर था, जो दिमाग था, वो मेरा उसी पर डिपेंड, उस पर चल रहा था दिमाग मेरा कि गले में क्या हो गया, गले में क्या इज गया। मैं सोच रहा था कहीं बेड़े का टुकड़ा तो नहीं इज गया। उसमें पानी पीने की भी कोशिश कर रहा था, वो जा नहीं पा रहा था नीचे। पानी भी नहीं जा रहा था नीचे? नहीं, वो धनिए का वो। अच्छा, मेरी पानी भी नहीं जा रहा था। पानी तो जा ही रहा था नीचे। पर जो भी है चंदू भाई, हार तो गए ना तुम, अब सजा तो लो गई। हाँ, सजा तो लेनी पड़ेगी, सजा मैं लेने के लिए तैयार हूँ। और जो अगले नेक्स्ट चैलेंज में पूरी कोशिश करूँगा मैं जीतने के लिए। दोस्तों अब आई सजा की बारी, पर चंदू भाई को सजा देने से पहले मैं आपसे एक क्वेश्चन करना चाह रहा हूँ। क्वेश्चन कोई वैसा नहीं है, जीके वगैरह से नहीं है, नॉलेज वगैरह का नहीं है, वो आपके मन के ऊपर है, मन की सोच जानने के ऊपर है, आपके मन किस तरीके का क्या सोचता है। तो मैं आपसे क्वेश्चन ये करूँगा, और जिसने भी अच्छा जवाब दिया, जिसका जवाब मुझे पसंद आया, मैं उसे एक अच्छा सा इनाम दूंगा, अच्छी गिफ्ट दूंगा। तो मैं बता रहा हूँ, अगर दोस्तों आपको पास्ट में जाने का मौका मिला, जैसे आपको टाइम मशीन मिले, और अगर आप पास्ट में जाने का मौका मिले तो वो भी सिर्फ एक ही बार जा सकते हो। जैसे आप पास्ट में, तो आप क्या करोगे पास्ट में जाके, और किस सदी में जाओगे, मतलब किस टाइम पे जाओगे और क्या करोगे। और अगर जैसे बदलाव करना चाहते हो आप, तो क्या बदलाव करोगे। और जैसे कुछ भी आपने सोचा होगा कि मैं काश मैं ये कर सकता, या कुछ भी आपने सोचा रखा हो और वो आप नहीं कर पाए हो, तो आप ऐसा क्या करोगे जिससे पास्ट में जाके कि जिससे आपका काम वो बन जाए या बदलाव हो जाए। तो कमेंट ज़रूर करना और बताना मुझे, और जिसका भी जवाब मुझे अच्छा लगेगा मैं उसे 200 रुपये पेटीएम करूँगा। और इस बात का दोस्तों ध्यान रखें, अपना मोबाइल नंबर कमेंट सेक्शन में ना डालें। हमें जिसका भी जवाब अच्छा लगेगा हम उससे हम कांटेक्ट कर लेंगे, और आपका इनाम आपको मिल जाएगा। अब आइए चंदू की भाई की सजा की बारी, तो चलिए देर ना करते हुए चंदू भाई की सजा स्टार्ट करते हैं। बता दो क्या क्या दे रहे हैं मुझे सजा में। चंदू भाई के लिए मैं सजा में लेके आया हूँ 10 तो मटर हैं कच्ची, जो भी चंदू भाई को छिलके समेत खानी है। और ये एक हरी मिर्च है, और ये आपने देखा है कभी, देखा होगा, इसका तो तेल बनता है सरसों का तेल, इसे सरसों कहते हैं दोस्तों। और गांव की भाषा में बोले तो लाहा भी बोलते हैं, ला कहते हैं, लाया। हाँ, तो वो भी कहते हैं। और चंदू भाई को इसे इसमें खोल के इसमें भरना है और खाना है, और साथ में मिर्च भी। और दोस्तों आज मैं बोल नहीं पा रहा हूँ, मेरी चैलेंज करते वक्त मेरी थोड़ी जीभ कट गई है, तो दर्द हो रहा है। तो पंकज भाई ये इसमें भरना जरूरी है, मेरा इसमें। तो ऐसा करो, संग खानी है, तुम चबा के खाओ, पर संग खानी है, पर निकलना मत ऐसे, पता चले निकलोगे। तो दोस्तों अपनी सजा मैं स्टार्ट करता हूँ, इस मटर से करता हूँ स्टार्ट। हाँ, आनंद। देखा दोस्तों, एक्सक्यूज तो चंदू भाई के पास कितने रहते हैं। छोटा सा धनिया हल्का सा होगा, वो अटक गया इनके गले में। और ये देखो अदरक निकल जाते हैं, मिर्च निकल जाते हैं, और ये देखो कितना सारा ये पूरा ये खा रहे हैं, ये नहीं अटकेगा। देख लो चंदू भाई की सातिरगिरी, जो सजा में पसंद नहीं आता उसे तो तुरंत निकल लेंगे। एक्टिंग के बादशाह हैं और हारने वालों के विजेता। दोस्तों मिर्च तो कड़वी लगती है। कड़वी जो लाया है ना, लाई बोलते हैं, लाया बोलते हैं, जो भी है, ये भी बहुत कड़वा लग रहा है। सरसों का तेल है चंदू भाई, इससे बॉडी बनेगी, ताकत आती है सरसों के तेल से। चंदू भाई मैं तुम्हें बता दूं, मिर्च कड़वी नहीं होती है, तीखी होती है। कड़वी लग रही है, ऐसा लग रहा है तुम्हारा हर चीज़ कड़वी लगने लगी है, क्या चक्कर है। धौंसा आ रही है इसमें से।
धांस आ रही है। चंदू भाई क्या बोलते हैं, धांस आ रही है हैं? जो इसकी झड़प होती है ना वो उड़ रही है। गाँव में धांस बोलते हैं, वैसे झड़प बोलते हैं। और हम हमारी भाषा में बांस बोलते हैं। अरे चंदू भाई तुम गांव में रहते हो, वैसे मजे तो बहुत करते होगे। तीर कमान बना के चलाएंगे अभी गांव में, राम भगवान की तरह ऐसे करके तीर। मैं तो राम हो रहा था, तीर कमान चला नहीं कभी नहीं चलाए। मैं तो एक बार छोटा था ना, बचपन में नानी के घर मैंने तीर कमान बहुत चलाया। चंदू भाई सुबह सुबह कहाँ खेत में आते हो, अभी भी मतलब आम बन गई हैं तो चंदू भाई? अरे चंदू भाई एक्टिंग देखो, इसका मतलब बताना नहीं चाह रहे हैं दोस्तों। मैं आपको बता देता हूँ, चंदू भाई आपको बताना नहीं चाह रहे, अभी भी चंदू भाई खेत में आते हैं। एक प्रेम कथा मूवी आई है, वो देखना चंदू भाई, शायद तुम चंदू भाई बताया नहीं तुमने, आप सुबह सुबह अभी भी खेत में जाते हो क्या? क्या बनवा लिया वहाँ पे? नहीं, अब तो बन गई। प्रधानमंत्री की योजना से मेरी लैट्रिन बनी है। मैं उस योजना की लैट्रिन में रोज सुबह सुबह जाता हूँ। योजना की चंदू भाई तुम तो सुबह सुबह रोज जाते हो, इसका मतलब हम तो हफ्ते में 2 बार जाते होंगे हैं। अब तो बन गई है, वैसे पहले तो खेत में जाते होगे, पहले तो खेत में जाते होगे, प्रदूषण फैलाते जाते होगे। अरे नहीं पंकज भाई, हाँ ये एक बात याद आ गई मुझे। हमारा गांव था एक नहर के किनारे। हाँ हमारा गांव जो नहर के किनारे पर है, और जब आज से करीब 12 साल पहले हम छोटे थे, तो हमारे गांव में पानी, जो बरसात के समय पर पानी बहुत इतना आ जाता था, जो खेत की जो डोर या मैट बोलते हैं ना, उस पर पानी एकदम प्लेन खेतों में, मतलब मैट दिखाई नहीं देती थी। तो जो लैट्रिन करने के लिए बहुत परेशानियाँ उठानी पड़ती थी हमको। तो हम क्या करते थे, हम और 2-4 मेरे दोस्त थे, पेड़ पर चढ़ के इसकी डाली पर बैठकर क्या करते थे। तो वो दिन मुझे आज भी याद है, और वो दिन आपने याद दिलवा दिए एक लैट्रिन के और गाँव और लैट्रिन के ऊपर। तो वो दिन मुझे आज भी याद आ गए कि हमने पेड़ पर चढ़कर डाली से पंकज, बचपन की मुझे बहुत सारी जो शरारत हम करते थे, बहुत सारी याद आ रही हैं। हम सुनना चाहोगे मुझसे? नहीं अब एक ही सुन लिया। नहीं अब वीडियो खत्म करने का टाइम हो गया, काफ़ी बाद में सुनाना फिर। ठीक है। तो दोस्तों आज की वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। अगर हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, और बेल आइकन को भी दबा देना, घंटे को टन, ताकि मिलते हैं अगली चैलेंज में। तब तक के लिए बाय दोस्तों। बाय।